मैं अपने अल्लाह से मदद का तलबगार हूँ। ऐ अल्लाह मेरी हिफाजत फरमा और मेरी जिंदगी को बख्श दे किसी भी ऐसे काम से जिसे तू नापसंद फरमाता है। मुझे गाजियों और शहीदों के साथ शामिल फरमा और अपने कबीले और आबाओ अजदाद के नाम को रोशन करने की तौफीक अता फरमा। इन आसमानों की ऊंचाइयों और जमीन की अथाह गहराइयों को हमारी मदद का जरिया बना। इस आग और खून की जंग में तू ही हमारा हामी और नासिर और मदद फरमाने वाला है। आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है। कृपया लाइन पर बने रहिए।